यह है लायर बर्ड, जिसे मिमिक बर्ड भी कहा जाता है, क्योंकि ये किसी भी आवाज की कॉपी तुरंत ही कर सकते हैं, जैसे किसी बच्चे की रोने की आवाज या फिर दूसरे पक्षियों की आवाज। यहां तक कि कार और कैमरा की आवाज भी ये कॉपी कर सकते हैं, और ये इन कॉपी आवाजों को करीब आधे घंटे तक लगातार निकाल सकते हैं।